जीत के बाद विराट कोहली ने किया यशस्वी जायसवाल के लिए दिल छूने वाला काम। आरसीबी की टीम ने आरआर की टीम को बुरी तरह से हरा दिया और मैच खत्म होने के बाद विराट कोहली ने सभी का दिल जीत लिया। इस सीजन यशस्वी जायसवाल के बल्ले ने आग बुली और इस मैच में वो दोस्तों फ्लॉप नजर आए। और होना क्या था, जो बल्लेबाज पूरे सीजन तगड़ा प्रदर्शन करे उसकी टीम अगर प्लेऑफ से बाहर हो जाए तो यार कोई भी खिलाड़ी उदास हो जाएगा। मैच खत्म होने के बाद विराट कोहली यशस्वी जायसवाल के पास गए, उनसे बात करते हुए उनको मोटिवेट करते हुए नजर आए, क्योंकि उन्होंने भी ऐसे कई बार नज़ारे देखे हैं कि उन्होंने अच्छा प्रदर्शन किया और उनकी टीम प्लेऑफ में नहीं पहुंच पाई। अगर आपको विराट कोहली का ये दिल छूने वाला कैचर अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो, भाई को